बर्तमान बड़ खबर सृष्टिला लघुचाप फिका पड़ दुर्गा पूजा आज 5 जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग कालीठू बढ़ वर्षार परिमाण अति भीषण वर्षा हेब आसंता 7 दिन पर्यंत यह वर्षा लगी रही पाणीपाग विभाग भयंकर वज्रपात वर्षा नहीं घर बाहर मना सेपटे लघुचाप नहीं पारे बात्या रूप बढ़ुची भय। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुंत नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल तेज यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन आज भिडियो में आपने जानीपर तेज आपने जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखूँ ता पूर्व यही वीडियो गोटे लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मान वीडियो को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी आमर ये चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिथांतु। तेज आज राज्य में भारी वर्षा आसंता दशहरा पर्यंत राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल अति भीषण वर्षा सह वज्रपातर विपद नहीं सतर्क सूचना जारी कर सूचना देछि पाणीपाग विभाग। एपटे 2 वर्ष पर धूमधाम पालित होगा जाउथवा दुर्गा पूजा मजा एथर फिका पड़िबो। आज उत्तर पूर्व तत्संलग्न पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर अंचल को एक घूर्णिबलय प्रवेश कर संभावना रही जहाँ प्रभाव में वर्षार परिमाण वृद्धि पाइब। तेज आज राति ठारू 5 जिले में प्रबल वर्षा सह वज्रपातर आशंका रही से सब जिलागुड़िक होउछि जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा भद्रक बालेश्वर पुरी आदि जिले में प्रबल वर्षार संभावना को नहीं येलो वार्निंग जारी करपरी 6 ରୁ 10 पर्यंत वर्षा लगी रहिबो। 6 ରୁ उत्तर उपकूल ओडिशा रे भारी वर्षा आरंभ होइजिबो। महासप्तमी रे सारा उपकूल रे वर्षा भिजिबो। महाअष्टमी रे संपूर्ण राज्य रे मध्यमरु प्रबल वर्षा सह भारी वर्षा होई पारे। तबे किछि स्थान रे प्रबल अति प्रबल वर्षा बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना मिली। तबे महानवमी और दशमी राज्य रे अधिक वर्षा बोली पूर्वानुमान करा जायछि। आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र सूचना मुताबक 2 तारिख सप्तमी अवसर में सारा उपकूल में भारी वर्षा हेब जहाँकि रविवार उपकूल ओडिशार 11 जिला को प्रबल वर्षा संभावना येलो वार्निंग जारी कर उत्तर अभ्यंतरीण ओडिशार केन्दुझर और मयूरभंज जिला समेत ढेंकानाल जिले में प्रबल वर्षा हो पारे। अष्टमी राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा बोली पाणीपाग केन्द्र कही। तेज 3 तारिख महाअष्टमी अवसर में सारा राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षिब। कंधमाल बौद्ध अनुगुल ढेंकानाल कटक खोर्धा जगतसिंहपुर और पुरी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षिब। एथिस अवशिष्ट ओडिशा रे प्रबल वर्षा होई पारे बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षरु कहुଯାଇଛି। सेहीपरि अक्टोबर द्वितीय सप्ताह बेलको बंगोपसागर आउ एक घूर्णिबलय सृष्टि होवार संभावना अछि। अक्टोबर 4 और 5 तारिख पर्यंत वर्षा जारी रहिबार संभावना थिबा पाणीपाग विभाग प्राक आकलन करिछि। महाअष्टमी पर्यंत राज्य सारा वर्षा हेउथबा बेले पश्चिम ओडिशा रे पाग सुखला रहिबा सह कांभा गोटे 2टी स्थान रे हल्का वर्षा होइछि। आगकु मध्य भारी वर्षा हेबो। तेबे किंतु उपकूल ओडिशा रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना थरु फसल सुरक्षा पई चाषी को सतर्क कर जाइछे। एही समय समुद्र अशांत रहिबो तेणु मत्स्यजीवी को मध्य समुद्र को जावाको बारण कर जाइछे। तेबे एथरा वर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नै आगकु नुवा अपडेट पई हम चैनल सहित जोड़ी रहंतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखाबो आउ एक नुवा वीडियो रे से पर्यंत मु रहिली जय जगन्नाथ।